अस्तगफिरुल्लाह, वो जान एकदम निकल गई है। इस साइड पे अभी बिजली गिरी है तो बड़ी ज़ोर से आवाज़ आई है। अभी मैं रास्ते में हूँ, वापसी गाँव जा रहा हूँ और बारिश भी बहुत तेज़ हो रही है। अस्तगफिरुल्लाह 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 अस्तगफिरुल्लाह। कोई ब्लॉग है तो दिखाऊंगा तो लाइन में बात बारिश पिछले 2 घंटे से मुसलसल बारिश हो रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं तैमूर शाह, आप देख रहे हैं डीजे तैमूर चैनल। अल्लाह ताला की रहमत फजल करम के साथ आज का व्लॉग करते हैं शुरू। व्लॉग के शुरू करना, आप मेरी हालत देख सकते हैं, चेक करें। कॉलेज से 1:30 बजे छुट्टी हुई है, फैसलाबाद कॉलेज आते हैं तो 1:30 बजे छुट्टी हुई है तो बस पर बैठे हैं, तांवले वाला आए हैं तो 3 बजे तांवले वाला पहुँचे हैं। और पिछले 3 बजे की सारा रस्ते फैसलाबाद से निकले हैं, बारिश होती रही है, सारे रस्ते बारिश होती रही है। तो अब तो भाई सिटी उतरा है तो ये हालत चेक करें आप। मोबाइल से व्लॉगिंग कर रहा हूँ, ये भी गीला। अभी आया ड्राइवर वगैरह मारी इसे खुश किया और का व्लॉग आपको बनाते हैं, दिखाते हैं वो क्या सीन से। तो सारे कपड़े गीले, पैसे गीले, बैग और सारी बुक्स जो है मेरी वो भी गीले। भी आपको दिखाता हूँ, वार्षिक मैंने अंदर रखी हुई है। तो अभी आपको भाई बाइक पे रिक्शे भी नहीं मिले, पूरा 1.5 घंटा उधर सिटी खड़ा रहा हूँ। बारिश बड़ी शदीद बारिश होती रही है और फिर ये बारिश होती रहेगी, चलें घर चलते हैं। तो बाइक बैठा हूँ, लड़का आ रहा था उसके साथ, तो अब पहुँचा हूँ घर। तो अभी अपने घर के बाहर बैठा हूँ, रिक्शा है, इसके कवर वगैरह वो हुआ तो मैंने कहा यहाँ पे ब्लॉगिंग ईजी होगी, तो घर में शोर वगैरह होता है। तो ये हैं कुछ सीन्स। तो अभी आपको थोड़े से गाँव के भी नज़ारे दिखाते हैं क्या सीन। ज़िंदगी में पहले कभी ऐसा नहीं हुआ, ज़िंदगी में पहली दफ़ा मेरे साथ ऐसा हुआ, मुकम्मल भीग जाऊँ कॉलेज से आते हुए। कभी ऐसा जब गर्मियाँ आती है तब नहा तो वो लेते हैं, वो चले बात, कभी इस तरह भीगे नहीं, इस तरह कभी बुरा नहीं हुआ। पूरे 2 घंटे से रील हो के तो रास्ते में कोई आ रहे थे बाइक पे, इतनी तेज़ आगे से ऐसे लग रही थी ना आगे बारिश, ऐसे लग रहे थे जैसे सुइयाँ लगती हों, जैसे कोई आगे से पत्थर मार रहा है आपको, रोड़े मार रहा है, ऐसे लग रहे थे। तो बहुत ही अभी भी देखें मेरे पीछे शोर कितना है, अभी भी शदीद बारिश हो रही है। तो बहुत ये तो गंदम की फसल के लिए बहुत नुकसानदेह। हम गांव में रहते हैं जो वो इसी बात को समझ सकते हैं। और ये देखें दूध, रस और चीनी लेके जा रहा है इस ठंडे यख मौसम में, बारिश के मौसम में। आगे हाथ कर लूँ, सामने से बारिश आ रही है तो ये इंजॉय करने लगे हैं, चाय बनाने लगे हैं। तो ये है बारिश, अपने घर के बाहर बैठा हूँ। तो पिछले आपको जैसे बताया 2-2.5 घंटे तकरीबन आप हो रहे हैं, पिछले 2.5 घंटे से शदीद बारिश हो रही है। इतनी बारिश पिछले 6 माह में लास्ट टाइम गर्मियों में हुई थी, आई थिंक जून जुलाई में हुई थी बारिश। इतने हमारे गांव में इतनी तेज़ बारिश और पिछले 2-3 घंटे, तीसरा घंटा है मुसलसल तेज़ बारिश हो रही है। पहले होती थी, रुकती थी, को 15-20 मिनट या आधा घंटा 1 घंटा मैक्सिमम होती थी। अब तो पिछले तकरीबन 3 घंटे हो रहे हैं, 3 घंटे से शदीद बारिश हो रही है। ठंडी हवा चल रही है और एक बारिश में नहा कर आए हैं, तो कहाँ पर हैं। तो चलिए चलते हैं हम घर, तो चेंज वगैरह करके फिर आपसे बात है। तो ये है कंडीशन कुछ मेरे बैग की, सारा गीला हो गया और ये 7 बुक्स। तो सीन्स कुछ ऐसे हैं कि आप भाई चेंज करके आ गया, तो अब सर्दी लग रही है, ठंडी हवा चल रही है, बारिश भी रुक गई है 3 घंटे बाद, जैसे शदीद बारिश हुई है। और आप मेरे पीछे देख सकते हैं गांव की ब्यूटी, पत्ते एकदम, जो बारिश गट्टा मिट्टी पड़ा हुआ था दरख्तों पे तो एकदम साफ़ हो गया, क्लियर हो गया। तो एक नया ही सीन्स और दिल को लुभा देने वाले जिन मंजर है वो अब दिखाई दे रहे हैं गांव में। तो अभी जा रहे भाई नमाज़ पढ़ने, तो नमाज़ पढ़ के आते हैं और फिर आपको गांव की सैर करवाते हैं और फिर खेतों की तरफ भी जाना है, गंदम की फसल को देखना है, कोई नुकसान तो नहीं हुआ इतनी बारिश से। तो चलिए चलते हैं। ये देखें आगे एक और सेवरेज की पुली बना दी है, तो ये सारा पानी यहीं पे खड़ा होगा। और माशाल्लाह इस रोड की भी यही कंडीशन है, पानी खड़ा हुआ है और यहाँ से निकल रहा है। तो सीन्स कुछ ऐसे हैं, नमाज़ पढ़ी है तो सर्दी बहुत लग रही थी,
वो आपको बताया है सिटी से आते आते गांव तक तकरीबन यहाँ से 5 किलोमीटर है सिटी से हमारा गांव। तो 10 मिनट लग जाते हैं सिटी से गांव आते आते बाइक पे। तो सारे रास्ते भीगते आए हैं। तो ठंडी हवा चल रही, सर्दी लग रही है। तो आपके भाई ने शॉल ले लिया है। तो अभी मैं जा रहा हूँ इधर खेतों में अपने। आपको पता है जो गांव के साथ हमारे खेत हैं गंदम के, तो वहाँ पे जा रहे हैं, देखने जा रहे हैं गंदम की क्या कंडीशन है, सूरत हाल है। गंदम गिरी तो नहीं, ज़्यादा नुकसान वगैरह तो नहीं हुआ। तो हल्की हल्की बूंदाबांदी फिर शुरू हो गई है। तो ये मौसम उन्होंने बताया है मौसमियात ने कि फ्राइडे तक ऐसे ही रहेगा गंदम की फसल और कनोले की फसल। कनोले की फसल तकरीबन तैयार हो चुकी है। तो कटाई वगैरह किन्होंने कर ली है और किन्हों के भी पड़ी हुई है। और फिर अब बारिश आ गई है तो 8-10 दिन फिर पड़ जाने हैं, धूप निकलेगी, खुश्क होगी तो फिर ही काटेंगे। तो आपका भाई अब जा रहा है खेतों की तरफ। तो गांव के साथ ही हैं हमारे खेत। तो गंदम की कंडीशन चेक करते हैं क्या है। बारिश फिर शुरू हो गई है तो मैं जल्दी से अब जा रहा हूँ खेतों की तरफ। तकरीबन पहुँच गए हैं तो वहाँ पे जाके देखते हैं और फिर आपको बताते हैं, दिखाते हैं क्या कंडीशन है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हम अपने खेतों में पहुंच चुके हैं। तो अब यही दुआ है कि अब हवा ज़्यादा तेज़ ना चले। तो जो नीचे से उनकी जो जड़ें होती हैं गंदम की बारिश के साथ पानी जमा हुआ है तो वो नरम हो जाती हैं। और ऊपर से माशाल्लाह काफ़ी वज़न है। आपको दिखाता हूँ मैं कि जिसने फल उठा लिया है, जिसे हम सीटा बोलते हैं, वो लगा हुआ है अच्छी तरह माशाल्लाह, बहुत अच्छा है। तकरीबन 2.5-2 माह तक हम इसकी कटाई वगैरह करेंगे। तो अब यही है कि ज़्यादा बारिश है फ़िलहाल तो ठीक है। जुमे तक बताया था उन्होंने कि बारिश होगी। तो अब देखते हैं उसके बाद क्या बनता है। अभी तक तो फ़िलहाल ठीक है। तो हमारी यही है अल्लाह ताला से दुआ है कि तमाम किसानों ज़मींदार भाइयों की ये फसलें हैं उनकी हिफाजत फरमाए। तो बादल गरज रहा है बड़ी ज़ोर से। तो बारिश भी बहुत शुरू हो चुकी है, हल्की हल्की तेज़ हो रही है। तो आपको भाई ने अब वापसी गांव की तरफ चलते हैं। अस्तगफिरुल्लाह, वो जान एकदम निकल गई है। इस साइड पे अभी बिजली गिरी है तो बड़ी ज़ोर से आवाज़ आई है। अभी मैं रास्ते में हूँ, वापसी गांव जा रहा हूँ और बारिश भी बहुत तेज़ हो रही है। अस्तगफिरुल्लाह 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 अस्तगफिरुल्लाह। तो ये देखें जैसे अब बादल गरजा है, इससे ज़्यादा आवाज़ में पहले गरजा था और बिजली गिरी है यहीं पे कहीं साथ ही। तो ये परिंदे वगैरह देखें, हर चीज़ जब बिजली गिरती है, मेरी तो मुझसे बोला ही नहीं जा रहा, इतना डर लग रहा है क्यों भाई खेतों में हूँ और 2 दफ़ा गिरी है बिजली। हो अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह माफ़ करें अल्लाह। तो जैसे ही मैं फार्म हाउस से पहुँचा हूँ, अभी यहाँ से दरवाजे से एंटर हुआ तो पार्क के अंदर आया हूँ तो बारिश फिर देखें शुरू हो गई है बड़ी तेज़ और साथ में हवा भी शुरू हो गई है। तो ये है नुकसानदेह होगी। और बिजली भी, बादल भी गरज रहे हैं वक्फे वक्फे से। तो सीन्स कुछ ऐसे हैं कि 6 बज गए हैं। ये देखें, ये जो झोले आ रहे हैं हवा के, ये ख़तरनाक हैं। ये गंदम को मुतासर करेंगे, नुकसान पहुंचाएंगे। और हवा भी बहुत ज़्यादा तेज़ हवा चल रही है। आप थोड़ी इस साइड से होकर दिखाता हूँ। ये देखें, सफ़ेदे को देखें और यहाँ तक बरामदे में खड़े हैं तो यहाँ तक आ रही है बारिश, क्योंकि हवा इस तरफ है ना तो सारी। ये देखिए आप फार्म हाउस पे खड़े हैं तो बड़ी शदीद किस्म की बारिश शुरू हो गई है। अल्लाह खैर करे। तो सीन्स कुछ ऐसे हैं कि रात के बज चुके हैं 9 तो बारिश रुक गई है, पर बादल बहुत घने हैं तो रात को भी बारिश होगी। तो अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला फसलों को महफूज रखे, तो हवा ना चले। बारिश तो बहुत हो गई है तो यही काफ़ी है फसलों के ख़राब होने के लिए, स्पेशली गंदम और जो कनौले की फसल है उसके लिए। तो इसी के साथ अपने होस्ट तैमूर शाह को इजाज़त दीजिए। उम्मीद करता हूँ आज के व्लॉग आपको बहुत पसंद आया। अगर आज की वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। इसी के साथ अपने होस्ट तैमूर शाह को इजाज़त दीजिए। दुआ में याद रखिएगा। ढेर सारा प्यार।
अल्लाह हाफिज़।